आज हम बना रहे हैं मटर की सब्ज़ी, जिसके लिए मैंने मटर को रात भर भिगो दिया, उसे अच्छे से वॉश कर लीजिए। 3 बड़े साइज़ के प्याज काट लिए हैं। एक कुकर में ऑयल ऐड करके उसमें कुछ खड़े गरम मसाले और रफली चॉप्ड अनियन ऐड कर दीजिए। यहाँ पर मैंने 2 बड़े साइज़ के टमाटर ले लिए, उसे भी रफली चॉप करके ऐड कर दीजिए। घर के कुछ बेसिक मसाले जैसे नमक, हल्दी, मिर्ची, धनिया पाउडर, गरम मसाला, ये सब डाल के फ्राई कर लीजिए जब तक ऑयल ना आ जाए। ऑयल आने के बाद यहाँ पर जो आपने मटर भिगो के रखा था उसे भी ऐड कर दीजिए, और यहाँ पर मैंने 2 हरी मिर्च भी डाल दी है और गर्म पानी यहाँ पर डाल दीजिए। उसके बाद कुकर की 3-4 सीटी आने तक उसे पका लीजिए। उसके बाद देखिए कितना सुंदर कलर आया है, और आप इसे धनिया के साथ गार्निश करके